विशालगड येथे अतिक्रमण प्रकरणी मोर्चा काढून त्यास हिंसक फळण देण्यात आलंय हा पूर्वनियोजित कट असून दंगलखोरांना अटक करावी अशी मागणी जिल्हा मुस्लिम उत्कर्ष समितीसह सकल मुस्लिम युवक महाराष्ट्र संघटनेनं के केली आहे घटनेचा निषेध नोंदविण्यात आहे या संपूर्ण प्रकरणाची सखोल चौकशी करण्याची मागणी संघटनांच्या वतीनं जिल्हाधिकारी जलद शर्मा यांच्याकडे निवेदनाद्वारे करण्यात आली आहे निवेदन देताना युवक महाराष्ट्र संघटनेचे फहीम शेख टिवाय शेख अस्लम खान मुक्तार शेख अरबाद शेख आदि उपस्थित होते तर मुस्लिम उत्कर्ष समितीकडून निवेदन देताना जिल्हाध्यक्ष शेख हनीब बशीर जावेद इब्राहिम शेख अब्दुल कादिर शेख इसाक कुरेशी फारुख मंसुरी आदी उपस्थित होते या घटनेची त्वरित चौकशी करण्याची मागणीही करण्यात आली आहे कोल्हापूरचे विशाल के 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 नाम के उपर, जो हिंसा घडी हम उस हिंसा के विरोध के लिए यहाँ पर आज कलेक्टर साहब के पास आए थे हमारा विषय ये नहीं था कि गढ़ के ऊपर जो अतिक्रमण हुआ है उस वो जो साफ किया जा रहा है हमारा विषय यहाँ पर ये था कि विशालगढ़ से कुछ दूरी के ऊपर जो मुसलमान वाड़ी है गजापुर करके कुछ किलोमीटर दूरी के ऊपर वहाँ पर अतिक्रमण का एक भी ऐसा कोई मामला था नहीं लेकिन जो हिंसक वहाँ पर गया था अतिक्रमण को लेकर उन्होंने आते समय मुसलमान लोगों के महल्ले पर जहाँ पर भी हरा कलर का परचम नज़र आया जाकर भी हरे हरे पता के नजर आए उस घरों के अंदर घुस के उनके पूरे सामान को पूरी तरीके से तहस नहस किया गया वहाँ के छोटे छोटे बच्चों को मारा गया वहाँ पर औरतों के ऊपर हाथ डाला गया उनकी इज्जत के साथ खेला गया और इतने पर भी ना रुकते हुए उन्होंने वो हरकत कर दी कि जिसको आज देखा जाए तो हमारे को नाइन्टी याद आ रहा है मस्जिद के अंदर घुस पवित्र ग्रंथ जो है कुरान शरीफ़ उसको खुले में जलाया जा रहा है और ये सुनी सुनाई बात नहीं ये वीडियो वायरल किया गया और वहाँ पर वीडियो वायरल करने वाले भी वही लोग हैं उन्होंने कुरान शरीफ की बेमती की मस्जिद का जो मेंबर होता है जहाँ पर हमारे धर्म गुरु खड़े रहे के इस्लाम के बारे में संदेश देते उसको टिकाऊ पहाड़ों से तोड़ा गया मीनार को तोड़ा गया गलत तरीके से नारे लगाए गए हम चाहते हैं कि जो वीडियो मतलब इतनी गलत हरकत करने के बावजूद भी वीडियो बना के डाल रहे हैं तो आज उनको जो समर्थन मिल रहा है वो किसका मिल रहा है और जिन लोगों ने ये किया है और इनका मेन सूत्र संचालक आज डिपार्टमेंट उसका नाम एफ में लिखने के लिए डर रहा है और उसकी खुद की वो सूत्र संचालक जो है वो आके स्टेटमेंट देता है कि मैं अकेला मुजरिम हूँ मेरे ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए किसी भी शिव भक्त के ऊपर कार्रवाई होनी नहीं चाहिए डिपार्टमेंट किसके प्रेशर में आके उन पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहा और जिन लोगों को इन्होंने अरेस्ट किया गया आज ऐसा सुनने में आ रहा है किस लोगों को इन्होंने अपने ताबीज में लिया उनकी तीन दिन की पीछे मिली तो क्या आज सरकार उनके ऊपर नए तरीके से नए जो कानून लागू हुआ उस हिसाब से इनके ऊपर कार्रवाई करेगी अगर ऐसा नहीं हुआ और इनके ऊपर नए कानून के मुताबिक कार्रवाई नहीं की गई तो ये हमारा एक फॉर्मेलिटी के तौर पे हम यहाँ पर आए गए हैं एक मेमोरेंडम देने अगर ये चाह रहे हैं कि आने वाले विधानसभा को लक्ष्य करते हुए नासिक महाराष्ट्र के अंदर अगर ये माहौल ख़राब करना चाहते हैं और इसका जो कुछ भी रिएक्शन आएगा इसकी पूरी जवाबदारी प्रशासन की ही होगी

शिवाज, शिवाजी छत्रपती शिवाजी महाराज हे रायतेचे राजे होते ज्यांनी अनेक लढे हे फक्त स्वराज्यासाठी केले ना की कोणत्या जमातीसाठी केले पण हे जे छत्रपती आलेले हे फक्त जातीपातीसाठी राजकारण करत आहे तर आम्ही अशा लोकांचा जाहीर निषेध करतो आणि आम्ही मुख्यमंत्री आणि गृहमंत्री यांचं राजीनाम्याची मागणी करतो प्रतिनिधी गुड्डू शेख न्यूज नाशिक